मेरी से चढ़िया लक खुशियां पातशाहियां जे सतगुर नजर करे लख खुशियां पातशाहियां जे सतगुर नजर करे सतगुर नजर करे निमक एक हर नाम दे मेरा मन तन शीतल हो जे सतगुरु नजर करे सतगुरु नजर करे Yeah.
Thank you.
सिफत खसम दे नूरसों पुरसों चटिया तुद डिठे सच्चे पातशाह मल जन्म जन्म दे कटिया सतनाम श्री वाहिगुरु जी तिलंग घर दूजा महला पंजवां तुद बिन दूजा नाही कोई तू करतार करे सो होए
ਤੁਧ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਤੂੰ ਕਰਤਾਰ ਕਰੇ ਸੋ ਹੋਏ। ਤੇਰਾ ਜੋਰ ਤੇਰੀ ਮਨ ਟੇਕ, ਸਦਾ ਸਦਾ ਜਪ ਨਾਨਕ ਏਕ। ਸਭ ਉੱਪਰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦਾ ਤਾਰ, ਤੇਰੀ ਟੇਕ ਤੇਰਾ ਆਧਾਰ। ਰਹਾਉ ਹੈ ਤੂੰ, ਹੈ ਤੂੰ ਹੋਣਹਾਰ, ਅਗਮ ਅਗਾਧ ਊਚ ਅਪਾਰ। ਜੋ ਤੁਧ ਸੇਵੈ ਤਿਨ ਭਉ ਦੁਖ ਨਾਹੇ, ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਨਾਨਕ ਗੁਣ ਗਾਹੇ। ਜੋ ਦਿਸੈ ਸੋ ਤੇਰਾ ਰੂਪ, ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ ਗੋਬਿੰਦ ਅਨੂਪ। ਸਿਮਰ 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 ਜਨ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਕਰਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਏ। ਜਿਨ ਜਪਿਆ ਤਿਸ ਕੋ ਬਲਹਾਰ, ਤਿਸ ਕੈ ਸੰਗ ਤਰੈ ਸੰਸਾਰ। ਕਹੁ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਲੋਚਾ ਪੂਰ, ਸੰਤ ਜਨਾ ਕੇ ਪਾਸੋ ਧੂਰ। ਕਹੁ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਲੋਚਾ ਪੂਰ, ਸੰਤ ਜਨਾ ਕੇ ਪਾਸੋ ਧੂਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ, ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੁਨ ਸਹਿਬ ਹਮੂਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਜਪ ਆਦ ਸੱਚ, ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ, ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ, ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ। ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਸੋਚੇ ਲੱਖ ਵਾਰ, ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਲਾਇ ਮਾਲੇ ਉਤਾਰ। ਮੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ, ਜੇ ਬੰਨਾ ਕੁੜੀਆਂ ਭਾਰ। ਸਹਿ ਸਿਆਣਪ ਲੱਖ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੇ ਨਾਲ। ਜਿਸ ਜਿਆਰਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿ ਕੂੜੇ ਤੁਠੇ ਪਾਲ। ਹੁਕਮ ਜਾਈ ਚੱਲਣਾ, ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ। ਹੁਕਮੇ ਹੋਮਨ ਆਕਾਰ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਢਿਆ ਜਾਈ। ਹੁਕਮੇ ਹੋਮਨ ਜੀ, ਹੁਕਮ ਮਿਲੇ ਵਡਿਆਈ। ਹੁਕਮੇ ਹੁਕਮ ਨੀਚ, ਹੁਕਮ ਲੈ ਸੁਖ ਸੁਖ ਪਾਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੇ ਬਖਸੀਸ, ਇੱਕ ਹੁਕਮੇ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ। ਹੁਕਮੇ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਈ। ਨਾਨਕ ਮੈਂ ਜੇ ਬੁਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹੇ ਨਾ ਕੋਏ। ਗਾਵੇ ਕੋ ਤਾਨ ਹੋਵੇ ਕਿਸੈ ਤਾਨ, ਗਾਵੇ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੇ ਨਿਸ਼ਾਨ। ਗਾਵੇ ਕੋ ਗੁਣਿਆਈਆਂ ਚਾਰ, ਗਾਵੇ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖੋ ਵਿਚਾਰ। ਗਾਵੇ ਕੋ ਸਾਰ ਕਰੇ ਤਨਖੇ, ਗਾਵੇ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰ ਦੇ। ਗਾਵੇ ਕੋ ਜਾਪੈ ਜਿਸੈ ਦੂਰ, ਗਾਵੇ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ। ਨਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ, ਕਥ ਕਥ ਕਥੇ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟਾ। ਦਿੰਦਾ ਦੇ ਲੰਜ ਥੱਕ ਪਾਹੇ, ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੇ ਕਾਹੇ। ਹੁਕਮੇ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਸਹਿ ਵੇ ਪਰਵਾਹ। ਸਾਚਾ ਸਹਿਬ ਸਚ ਨਾਇ, ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ। ਆਖਰ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇਹ, ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ। ਫੇਰ ਕੇ ਅਗੈ ਰੱਖੀਐ, ਜਿਤ ਦਿਸੈ ਦਰਬਾਰ। ਮਹੋਂ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ, ਜੇ ਸੁਣ ਧਰੇ ਪਿਆਰ। ਮੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾਉ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ। ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ, ਨਾਨਕ ਕੇ ਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ। ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ, ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ। ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ, ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ। ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ, ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰਸੂ ਘਰ ਲੈ ਜਾਏ। ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦਮ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦਮ, ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਏ। ਗੁਰ ਈਸ਼ਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ, ਬ੍ਰਹਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ। ਜੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ, ਕਹਿਣਾ ਕਥਨ ਨਾ ਜਾਏ। ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਏ, ਸਭਨਾ ਦੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਏ।
ਤੀਰਥ ਨਾਵਾਂ ਜਿਸ ਸੁਭਾਵਾਂ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਾਇ ਕਰੀ ਦਿੱਤੀ ਸਿਰ ਤੋਂ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਪਰਮਾ ਪਿੰਡ ਲੈ ਲਈ ਮਾਤੀ ਚਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਨਕ ਜੇ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੇ ਮੁਰਾਇ ਤੇ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਦੀਆਂ ਪੈਕ ਦਾਤਾ ਸੁਣੇ ਸਰਨ ਜਾਏ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਈ ਨਾ ਵੀ ਜਾਣੀਏ ਨਾਲ ਚਲੇ ਸਭ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਨਾਉ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੀ ਜੇ ਸੁਣਨ ਨਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇਗੀ ਕੀ ਤਾਰਾ ਕੋ ਨਾਹੀ ਮੈਨੂੰ ਜੋਗ ਹੋਈ ਮੈਂ ਨਿਰਗੁਣ ਆਏ ਹੋ ਗੁਣ ਨਾਹੀ ਆਪੇ ਤਰਸ ਪਿਓਈ ਤਰਸ ਪਿਆ ਮੈਂ ਅੰਤ ਹੋਈ ਸਤਿਗੁਰ ਸਜਣ ਕਿਨੇ
सतगुर प्रसाद राग माला राग एक संपन्न करंगन सांगला पहिया को नंदन वस्त्रा पैरों पे करके प्रथम पैर भी बिलावली पुण्य हरी पैरों के पांच परमात्मा दुर्गा है दर्द बिलावली गाव है अपने अपने पान का गायन पत्र दुखिया माल को सुखिया लाभ है सांगरा बोल करी अल देव गंधारी गंधारी जी माल को सत्संग लाई मारू माल को सत्संग लाई उन्हें आयो हिंदू लाई सरस अहिरी ले पार जा संग लाई पांचो आर अष्टपुत्र मैं कहे सवारी उन्हें आई दीपक की बारी कशिली पट मंदिरी टोटी कही अलाप कामोदी ओ गुजरी संग दीपक के थाप कालंका कुंतले ओ रामा कमल कुसुम चंपक के नामा गौरा ओ कान राकले आना अष्टपुत्र दीपक के जाना सब मिल श्री राग वह गाव है पांचो संग बरंगन लाव है बैरारी कर्नाटी तरी गवरी गाव है आसावरी पाशय सिंधवी आलापी श्री राग सो पांचो थापी सालू सारग सगरा और गुण गंभीर उन्हें पुन गाव है आशा गुण गुणे उचे सुर सुह पुन किने मेघरा नाट्य ओ जल तारा पुन गावे शंकर ओ श्यामा मेघ राग पुत्रन के नाम संग राग नीतीश समय पुत्र राग के आधार कष्ट राग उन गाए सकार है नशीश I'm
Thank you.
Thank you.
कि पोतरे को जो सिक्खी का दान गुरु महाराज जी ने दिया है तो नारायण जी परिवार की तरफ से गुरु महाराज का शुक्राना करते हुए मैं ये बात कह रहा था कि गुरु महाराज जी की ऐसी बख्शिश हुई है कि इनका कोई किया हुआ पहले का अच्छा कर्म सामने आया है कि आज इनकी अंश वंश इनके पोतरे जो रूपाल सिंह जी हैं उनको जो सिक्खी का गुरु की बख्शिश का ताज पहनाया जा रहा है। तो कुछ समय था हमारा देश गुलाम था तो जिनका राज था उन्होंने एक निजम बनाए थे कि पगड़ी बांधने का अधिकार केवल उनको है, गुलामों को पगड़ी बांधने का अधिकार नहीं है, घोड़े की सवारी करने का अधिकार गुलामों को नहीं है। हमारे देश हम लोग गुलाम थे, हमें कोई अधिकार नहीं था पगड़ी बांध के घूम सकें, घोड़े की सवारी कर सकें, हमें कोई अधिकार नहीं था कि हम शास्त्र लेके घूम सकें, अपनी मनपसंद का शास्त्र रख सकें। तो ये जो बख्शिश की है गुरु को मैं ऐसी बख्शिश करूंगा सारे देश के लोगों को कि कोई गुलाम नहीं रहेगा, स्वतंत्र संस्कार होते हैं। देखो कोई भी धर्म किसी भी धर्म के संस्कार रहते हैं, सिख धर्म के संस्कार होता है, जब बच्चे का जन्म होता है ना सिख धर्म के मुताबिक उसके जन्म के समय उस वक्त उसके कारण बर्तन में जल डाल के उसमें पांच पतासे डाल के जपजी साहब का देना, गुड़ की देते मिट्टी की गुड़ की देते बच्चे के जन्म के समय दादी या कोई और घर में बड़ी जो और पास में रहती वो बच्चे की मुंह में मीठा लगाते हैं ताकि ये पूरी जिंदगी मीठे बोल बोलता रहे। तो गुरु की मर्यादा के अनुसार अमृत का संस्कार कि ये अमर जीवन वाला बन जाए, इसका जीवन ऐसा जीवन बने। और दूसरा संस्कार विद्या का संस्कार है, इसमें ये दस्तार का संस्कार भी आता है। जो गुरुमत के अनुसार जिसके संस्कार होते हैं उसको गुरु की खुशी मिलती है, वो जीवन को सफल बना के जाता है, उन जीवन को सफल बनाना जो हम बोलते हैं। तो ये आशीर्वाद रूपाल के ऊपर है, सरदार जोगिंदर सिंह जी का भी बहुत है। तो बड़े अच्छे जीवन वाले भी जी आप खुद बहुत फॉरन के बच्चे आए थे वहाँ, तो वीर जी स्पेशल तौर पे इस बच्चे को वहाँ लेके गए थे मेरे को याद है। और बहुत सारे बच्चों को मिलाया होगा, इसको बहुत अच्छे अच्छे गुरु सिखों की संगत मिली है और इसको साथ संगीत की विद्या भी दे रहे हैं। संसारी विद्या जो पढ़ाई लिखाई है इसके साथ साथ गुरमत की विद्या। तो कीर्ति करने वाले हमारे वाणी में फरमान है कि अगर कोई और कर्म करता है ना तो पुण्य खत्म हो जाते हैं। कर्म धर्म पाखंड जो दिशा तिन जम जगाती लूटे, कीर्तन गावो करते का निम्ख सिमरत जिस छूटे, संसार सागर भवजल से पार होने। तो ये कीर्ति जो है ना गुरु नानक देव महाराज ने कीर्तन की प्रथा शुरू की है। राजाओं के महलों में संगीत होता था, नाच दिया और वो विकार पैदा करते थे, वो संगीत का सुनना वो संगीत का गाना इसमें बदलाव लाए गुरु नानक देव जी कि ये तो बहुत पवित्र चीज है संगीत और इस महलों में नाच रहे हैं, वेश्या नाचती हैं, वो शराब पीते हैं, मस्त हो परमात्मा की बंदगी हो, इसलिए गुरु नानक देव महाराज जी ने संगीत हमारे देश के बड़े नाजवर हुए हैं रजनीश आचार्य जी, उन्होंने गुरु नानक देव जी के बाल को प्राप्त किया भजन गा के। उन्होंने लंबी समाधि ने उन बचनों का कीर्तन गाया और अकाल पुरख की रहमत बख्शिश प्राप्त कर ली। तो ये भगवान को पाने गुरु गुरु के घर में तो ये एक मर्यादा बन गई है
कि हर गुरुद्वारे में कीर्तन होना, अकाल पुरख की पुस्तक में आशा जी की बसुआ को भी सो ये बच्चे को दाद मिल रही है, बहुत ही प्रशंसा वाली बात है। गुरु की बख्शिश कला नहीं है, कुछ लोग इसको कला के रूप में देखते हैं, तो ये गुरु की कृपा है, इसको कृपा के रूप में देखना, इसको कीर्ति के बख्शिश कोई कोई प्राप्त कर सकता है। कला तो सब कोई सीख सकते हैं ना, कोई भी सीख सकता है जाकर, लेकिन बख्शिश सीखने नहीं, बख्शिश के पात्र बनना होता है। इतना देखो खुशी का समय है, सब रिश्तेदार मिले, दूर दूर से आए, ये एक सबब बन गया, एक बहाना बन गया। बच्चे का नाम देख, कितना अच्छा नाम, ध्रुव प्रहलाद जपियो भार जैसे। तो ध्रुव ऐसे भक्त हुए हैं, माँ की प्रेरणा से ध्रुव भक्त बना था, तो ये भी माँ की प्रेरणा से बना। Thank you.
starting your DJ music. Dhruv wanted to say a size for everyone, and let's just go with the roll. Sony, lucky day, Sony, lucky day, Sony, lucky day, Sony, lucky day.
Thank you.
Oh,
ਹੋਰ ਨਾਲ ਉੱਚੀ ਤੇ ਮਿੱਠਾ Love.
I'm gonna make you mine.